Do you know what are homophones? Homo means same, phones means sound. A homophone is a word that sounds the same as another word but has a different meaning and or spelling. For flower, floor. होमोफोन्स ऐसे शब्द को कहते हैं जिनके उच्चारण तो एक जैसे होते हैं लेकिन अर्थ अलग होते हैं, जैसे रिंग अंगूठी, रिंग घंटी, राइट सही, राइट लिखना, बैट बल्ला, बैट चमगादड़, होल छेद, होल संपूर्ण, प्रिंसिपल सिद्धांत, प्रिंसिपल प्रधानाध्यापक, लूज ढीला, लूज खोना, वेट इंतज़ार करो, वेट वजन, वीक कमज़ोर, वीक सप्ताह, हिम उसे, हिम्न भजन. Thank you. Have a nice day. Like, subscribe and share. Bye bye.